आज देखते हैं हल्कू क्या बना रहा है। रोम रोम भाइयों, सिस्टम हल्कू पार रे, देंगे। क्या बना रहा है रे हल्कू? लेकिन ये साला कर क्या रहा है यहाँ पे? ये क्या होता है रे हल्कू? मगर लाडले भाई आज ऑमलेट नहीं बनाऊंगा, तेल का ऑमलेट बनाऊंगा। ये क्या क्या डाला है रे हल्कू? अबे तू थोड़ा सा बहन का लोड़ा आ क्या? अच्छा ये वेट गेनिंग के लिए कैसा होता है? क्या ये क्या पक रहे हो मादरचोद? तो दुबले पतले लोग क्या इसको पी सकते हैं रे हल्कू? क्या ये क्या पक रहे हो मुझे भी मादरचोद? पिलाना रे हल्कू।